सबसे पहले नमस्कार दोस्तों, आपका बाइकर जोन में स्वागत है। तो दोस्तों आज हमारे पास ड्रीम्यो है होंडा की। तो इसकी हम दोस्तों चेन टाइट करके दिखाने वाले हैं। इस तरह जो तरीका मैं बताने वाला हूँ, आप किसी भी गाड़ी की चेन टाइट कर सकते हैं बड़ी आसानी से, और उसमें ज़्यादा दिक्कत परेशानी भी नहीं होगी। आप बड़ी आसानी से टाइट कर लेंगे। सबसे पहले आप 10 की और 8 की गोटी ले लें। हम सबसे पहले इसके जो चेन कवर हैं वो खोल लेते हैं, दोनों ऊपर नीचे के, ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। और जैसा कि हमने खोल लिया है, इसके खोलने के बाद दोस्तों आपको मैं चेन दिखा देता हूँ कितनी लूज़ चल रही है। आप नज़र आ रही है आपको, ये देखिए, ये चेन दोस्तों काफ़ी लूज़ चल रही है, जो कि चेन सेट अगर लूज़ रखेंगे तो लग लग के दोस्तों चेन जो है ख़राब हो जाती है। तो इसको सही करने के लिए दोस्तों सबसे पहले इसके अंदर हम इसको क्लीन कर लेंगे। अगर आपके पास क्लीनर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप पेट्रोल से साफ़ कर सकती हैं। और सब उसके बाद दोस्तों आपको इसके अंदर लुब्रिकेट करना होता है, जो इसमें जो है लुब्रिकेट कर लें। आपके पास जैसा भी ऑयल हो, जो अगर आपके पास मोतुल का कोई लुब्रिकेशन हो तो बहुत बेटर है, वरना आप कोई साफ़ ऑयल डाल सकते हैं या आप नॉर्मल काला ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। बाकी चेन ना आवाज़ करे उसके लिए सीएनजी का मोटा वाला इंजन ऑयल भी आता है, आपको वो सीएनजी या सीएनजी वाली शॉप पे मिल जाएगा। जो सीएनजी सही होती हैं, जो 3 व्हीलर सही होते हैं, उसकी दुकानों पे आपको मिल जाएगा। वो ऑयल सबसे बेस्ट रहता है इन चैनों के लिए। चैन आपकी जल्दी आवाज़ नहीं कर सकती उसके लिए। सबसे पहले दोस्तों आपको 23 नंबर का पाने से वो नट खोलना है, और ये 19 नंबर के पाने से इस साइड का नट खोलना है, जो मेन एक्सल है। सबसे पहले दोस्तों ये आपको 23 नंबर के पाने से आपको खोलना पड़ेगा। ये कुछ इस तरीके से हमारे पास 23 नंबर का पाना है, और इसको आप खोल लें अपनी तरफ। ये ऐसा करके दोस्तों आपका नट जो है खुल जाएगा, ये देखिए। और दोस्तों ये वाला नट खुलने के बाद दोस्तों आपको 19 नंबर का लेना है। अगर आपके पास स्प्लेंडर वगैरह है तो भी 19 नंबर का ही लगेगा। तो इसको बड़ी आसानी से आप खोल लेंगे। ये इस तरीके से आपका जो नट है ये खुल जाएगा, जो मेन एक्सल का नट है ये वाला। तो उसके बाद आपको 12 की चाबी चाहिएगी। किसी में 12 का होता है, किसी में 10 का होता है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर 12 की चाबी चाहिएगी आपको। और 12 की चाबी दोस्तों आपको 12 की चाबी से ये वाला जो आगे वाला है ये नट टाइट करना है। और दोनों साइड दोस्तों बराबर ही टाइट करें 12 नंबर की चाबी से। अब उस साइड का टाइट करते हैं हम दूसरी साइड का। और दोस्तों चेन देखिए, ये देखिए दोस्तों चेन। चेन एकदम ओके दोस्तों, जैसे कि मैं आपको ये दिखाता हूँ कितनी प्लेस में रखनी चाहिए। ये देखिए, कीप चेन एडजस्टेड एंड लुब्रिकेटेड, 30 mm की प्ले रहेगी। और फ्री प्ले दोस्तों आप देख रहे हैं, मतलब टायर आपका जाम ना हो कहीं भी, फ्री प्ले रहनी चाहिए। और इसके अंदर 30 mm की प्ले रहेगी दोस्तों। और ये आप टायर का साइज़ भी यहाँ देख सकते हैं, अगर आपके पास होंडा की गाड़ी है तो इस तरीके से दोस्तों चेन हमारी जो है ओके हो चुकी है। अब चेन ओके होने के बाद दोस्तों इसका जो हम ये नट है ये टाइट कर लेते हैं। ये नट टाइट कर लेते हैं। और दोस्तों चेन सेट ख़राब है, आपको कैसे पता लगाएं, तो मैं आपको आई बटन में लिंक दे दूंगा, मैंने इस पर वीडियो बना रखी है पूरी। ये दोस्तों चेन एकदम ओके टाइट हो चुकी है, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज। नॉर्मल चेन रखेंगे हम इसकी, ज़्यादा टाइट कर देंगे दोस्तों टायर भी जाम चलेगा। अब हम इसके अंदर दोस्तों मोटा ऑयल मिला रहे हैं, मोटा ऑयल डाल रहे हैं, जो कि मैंने आपको बताया था। ये दोस्तों अगर ये वाला डालते हैं इंजन ऑयल, तो इसके अंदर जो है दोस्तों चेन में आवाज़ नहीं आ सकती, क्योंकि ये बहुत ही मोटा ऑयल है और ये हर जगह पहुंच जाता है, चलते चलते आपका चेन में पूरी जगह पहुंच जाता है। अब पतला ऑयल जल्दी इसमें डालने का, पतला ऑयल डल जाता है, फिर 2-4 दिन बाद वो सूख जाता है। लेकिन ये वाला जो इंजन ऑयल है ये आपका जल्दी नहीं सूखता। और ज़्यादा MRP नहीं है दोस्तों, 30 रुपीज़ का इंजन ये वाला ऑयल मिल जाएगा आपको मार्केट के अंदर। जैसा कि हमने टायर वायर घुमा के देख लिया, चेन वेन हमने देख ली, चेन वेन सब ओके है। अब 19 नंबर का नट टाइट कर लें। और दोस्तों चेन सेट ख़राब का कैसे पता लगाएं वो भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, ताकि आप
उस चीज़ में पहचान कर सकें कि आपका चेन सेट सही है ख़राब है, वो भी बड़ी आसानी से। और फिर उसके बाद ये नट जो है टाइट कर लें। ये दोस्तों ये देखिए, ये चैन के अंदर काफ़ी प्ले आ गई है। इसका मतलब दोस्तों ये चैन सेट है वो जा रहा है। और इसके दांते भी दोस्तों घिस जाते हैं, मतलब दांते जो है कांटेदार हो जाते हैं। तो इसका चैन सेट पता लग जाता है इतनी चीज़ से कि आपका चैन सेट जा रहा है। और आप चैन सेट खोल रहे हैं दोस्तों, इसका एक चीज़ और ध्यान रखिए, ये लॉक भी इसका चेक कर लीजिएगा। अगर लॉक कट रहा होगा चैन लॉक, तो आपको लॉक भी चेंज करना है इसका, जो चैन लॉक होता है। तो कुछ इस तरीके से चेन टाइट होती है दोस्तों। तो हमारी वीडियो दोस्तों यहीं तक थी। और अगर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप कमेंट में बताएं अगर कोई दिक्कत परेशानी आपको बाइक के बारे में आ रही है तो हम जल्द से जल्द